तो गाइस मैं हूँ वॉल्केनो मास्टर फिलहाल के लिए। तो जो भी इधर आ जाएगा और वॉल्केनो मास्टर को हराएगा वो जीत के वॉल्केनो मास्टर बन जाएगा। तो मैं वॉल्केनो मास्टर को नहीं हराया, लेकिन गाइस असलियत में मैं बहुत स्ट्रांग हूँ। व्हाट? कोई आ गया, मुझे पता नहीं चला। यो पीछे से आगे लपक लेते हैं। तो वो इस तरफ देख रहा है, तो मुझे दूसरी तरफ रहना पड़ेगा उसको। हाँ काफी स्ट्रॉन्ग होते हैं, मतलब बस सच्ची। यो वो क्या था? वॉल्केनो मास्टर का तो बहुत यो ओ भाई मैंने देखा वो तो सच्ची आ गया। मैं वो फिलहाल के लिए वॉल्केनो मास्टर को है और बस चढ़ता है आवाज से भी। मुझे क्यों मार रहा है? मैं थोड़ी ना हूँ मास्टर। उसने उसको भी मारा। बदला लेकर आऊंगा क्या कर रहा है। मेरा सही छोड़ है भाई, सही छोड़ है। यो ठीक है फाइनली भाई। अभी मैं ऐसे ही करता रहूंगा।
कितना बड़ा हो गाइस। तो पूरे 120 के और नीचे खास होगा। यो कोई तो आया, कोई तो आया, कोई तो आया, आया आया, मुझे दिख रहा है। क्या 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 करेगा? हाँ हाँ, what will you do? यो क्या पावर नहीं उसके पास? मैं डार्क लर्नर हूँ, मुझे समझा नहीं वो क्या था। यो गाइस मैं पूरा बदल गया, मैं डार्क लर्नर हो गया। यो तू मैं तेरे को हरा के ही रहूंगा। अच्छा है इधर। यो यो तो गाइस मुझे अभी थोड़ा दूर दूर मारना चाहिए, मुझे ये बच्ची की चीज नहीं चाहिए सच्ची में गाइस। ये लोग अपना स्क्वाड अंदर रख देते और फिर हार जाते हैं। हम लोग तो शार्ड कलेक्ट करने आए हैं इधर गाइस। शार्ड मिलना भी बहुत मुश्किल है। मैंने 8 सोल ले लिए एंड -6 कारमा। वो स्ट्रॉन्ग हो गया। 8 लोग मैंने मारे। और गाइस मैं करंटली अगर आप देखोगे प्लेयर के लिस्ट में 1 2 3 4 ये लिस्ट में आता है। तो ये कोई मास्टर ना होने की वजह से गाइस अभी मैं बहुत स्ट्रांग हूँ। मैं डार्क लर्नर बन गया हूँ और उसमें मास्टर भी हुआ सकता। अच्छा आपने देखा नहीं होगा गाइस, मैं ट्राई करूँगा उसको हराने। हमारे पास 4.1 के। यो गाइस पूरा बंद ही हो गया था, गेम ग्लिच हो गई थी। हो गया गाइस, चलो वॉल्केनो मास्टर के लिए कर ये यो मैंने नहीं कर दी है भाई। गाइस जस्ट ओके अभी मैं कर सकता
बैटल ये तो भाई अभी इक्विप कर दिया हमारा नया, किसी को आना ही नहीं Guys, I can do this. Yo! Oh boy! No, guys, I was out of jumps. No! Okay, guys, chalo. वॉल्केनो मास्टर इतनी बार हो रहा हूँ, मुझे ये छोटे-छोटे पार्ट से इसके Okay guys, ये क्या है? ये क्या है? समझ नहीं आता। तो गाइस बताते हैं ये वॉल्केनो टाइम यो। तो गाइस मैं इस लिस्ट पे हूँ ये नहीं। अरे यार तुम लोग न्यू डेली क्वेस्ट किया कुछ तो क्वेस्ट डेली क्वेस्ट किया क्या कलेक्ट करना है वीकली। चलो वीकली हाँ ये लोग बहुत करते हैं। अरे वही आदमी है गाइस, ब्लैक कलर वाला। अरे उसके पास एक नई स्किन आ गई गाइस। वही है करंटली वॉल्केनो मास्टर। उसके पास टाइटन है गाइस, मैं उससे ज़्यादा पंगा नहीं लेना चाहता। मुझे अभी तक नहीं देखा है। तो वो ओह शिट, इसके पास तो बहुत लंबी सॉर्ड है। यो अभी लास्ट टाइम हम लोग वॉल्केनो मास्टर बनते हैं और इसके साथ एक और चीज भाई करनी पड़ेगी। मैं गाइस डार्क लर्नर हूँ, बाकी सब और वो भी डार्क लर्नर है।
मुझे पावर अपडेट को आई मीन अपग्रेड ट्रिपल टाइम जंप 5 बिलियन 4 टाइम जंप इस वीडियो में इतना काफी है। नेक्स्ट वीडियो में अगर आपको मुझे चाहिए कि मैं और वोल्केनो मास्टर बनूं तो यस गाइस यू कैन कमेंट डाउन बिलो एंड सब्सक्राइब एंड लाइक द वीडियो ताकि गाइस मैं और वीडियो अपलोड कर सकता हूं और कमेंट्स में लिखना कि आपको ये वीडियो पसंद आए। तो गाइस अरे